नमस्कार. दीपाली जोशी या YouTube चॅनलवर आपणा सर्वांचं मनापासून स्वागत. ती छोटीशी, सामान्य, त्याच्या पुढे अगदीच किरकोळ आणि तो तेजाचा महापुंज, कर्तृत्वाचा महामेरू. तिचं प्रेमच काय, पण तिचं अस्तित्व देखील त्याच्या खिचगणतीतही नाही. अशा या दोघांमध्ये नातं जुळावं तरी कसं? निसर्ग चक्रात बंदिस्त असलेले हे दोघे आपापल्या भावनांशी मात्र तेवढेच प्रामाणिक. कोणत्या तरी कातर क्षणी ती आपल्या प्रेमाचा उच्चार करते. त्याच्यावर रागवत असतानाही त्याच्यासाठी आपण आतून बाहेरून बदलून गेलं याची कबुली देते. तिचा तो प्रेम विलाप पाहून तोही हळवा होतो. गुंतून पडण्याच्या वाटेवर तू एकटी नाहीस, मीही तुझा सहप्रवासी आहे हे तिला सांगत असताना तिला निसर्ग चक्राची आठवण करून देतो. प्रेमापेक्षा कर्तव्य श्रेष्ठ आहे हे पुन्हा एकदा अधोरेखित येते. त्याच जोडीला प्रेम चिरंतन आहे, मिलनाच्या पल्ल्याड आहे. प्रेम अंतरावर अवलंबून नाही हे देखील तितक्याच ताकदीने पुन्हा एकदा अधोरेखित होते. यातला तो आहे सूर्य, अर्थातच सूरज, आणि ती आहे, कळेलच तुम्हाला. ऐकूया काव्यात्मक संवाद मैं इत्र बन जाती हूं. तुम सूरज हो, जलोगे और जलाओगे, प्रबल हो, कठोर हो, अपनी जगह से नहीं हिलोगे. और मैं दुबली पतली सी जलधारा हूं. मैं पानी हूं, शीतल हूं, मैं बहती हूं, बदलती हूं. मैं तुम्हारी तरह निश्चल नहीं, मैं यहाँ हूं, मैं वहां हूं, मैं हर जगह हूं. हर जगह से तुम्हें देखती हूँ. धूप में जब तुम्हारी कठोर तपन को सह नहीं पाती हूँ तो बाफ में परिवर्तित हो जाती हूँ, बादल बन जाती हूँ. हल्की हल्की होते हुए ऊपर ऊपर तुम्हारे पास आने की कोशिश करती हूँ, तुम्हें छूने की कोशिश करती हूँ. लेकिन तुम तो बस जलाना जानते हो. शीतल तो तुम हो ही नहीं सकते, लेकिन कुछ देर के लिए अपने करीब से गुजरने भी नहीं देते हो. तुम्हारी ये बेरुखी जब सह नहीं पाती हूँ तो बरस जाती हूँ. नदी में, तालाबों में, पहाड़ों पर, चट्टानों पर, खेतों में, खलियानों में, घरों की छतों पर, बड़े बड़े वृक्षों पर, और हाँ, वहां भी तो गिरती हूँ. कहीं दूर जमीन का कोई टुकड़ा तुम्हारी तपती हुई किरणों से बेहाल थोड़ी सी छांव के लिए तरस रहा हो, मैं वहां गिरती हूँ. मिट्टी पर गिरकर उसमें समा जाती हूँ. मैं कहाँ रहती हूँ, बदल जाती हूँ. मिट्टी पर गिरकर खुशबू में परिवर्तित हो जाती हूँ. मैं इत्र बन जाती हूँ. जमीन पर गिरकर जमीन की ऊपरी सतहों को पार करते हुए अंदर अंदर पेड़ों की मूलियों तक पहुंच जाती हूँ, जहां पर वो मेरा इंतजार कर रही है. मैं वहां तक पहुंच जाती हूँ. पेड़ों की मूलियां मुझे सोख लेती है. मैं जड़ों से बहती हुई वृक्षों की शाखाओं को पार करते हुए, पर्णों को पार करते हुए कली के गर्भ तक पहुंच जाती हूँ. फिर नया जन्म लेती हूँ, फूलों में समाये हुए खुशबू के रूप में. खिलती हुई, लहलहाती हुई अपनी कोमल नजरों से तुम्हारी ओर देखती हूँ और सोचती हूँ, कितना लंबा सफर तय किया है मैंने सिर्फ तुम्हें देखने के लिए. लेकिन तुम मेरी तरफ नहीं देखते, क्योंकि तुम सूरज हो, प्रबल हो, कठोर हो, सारी धरती को अपने प्रकाश से नौनिहाल करते हो, इसीलिए मेरे अस्तित्व को नजरअंदाज कर सकते हो. तुम मेरे लिए बदल नहीं सकते और मैं तुम्हें भूल नहीं सकती. फिर हवा की एक लहर मेरे पास से गुजरती है, फूलों को छूती है, उनसे सुगंध लेकर आगे निकल जाती है. मैं ही तो हूँ वो सुगंध, मैं फैलती हूँ उस हवा के साथ. मैं नन्ही सी जलधारा तुम्हें पाने की चाहत में क्या से क्या बन जाती हूँ. मैं इत्र बन जाती हूँ. मैं इत्र बन जाती हूँ. हे सगळं तो सूरज ऐकतो आहे.
त्याचंही काहीतरी म्हणणं आहे, त्यालाही काहीतरी सांगायचं आहे. बघूया तो काय म्हणतो. हाँ हाँ हाँ, मैं सूरज हूँ, प्रबल हूँ, कठोर हूँ, अपनी आदत से नहीं प्रकृति से मजबूर हूँ। तुम तो जल हो, तुम तो शीतल हो, तुम तो बदलती हो, तुम तो हर जगह पर हो। मैं बदल नहीं सकता और मैं तो सिर्फ तब तक हूँ जब तक प्रकृति मुझे इजाजत दे। शाम होते ही मैं तो लौट जाता हूँ। ऐसा न कहो कि मैं तुम्हारे अस्तित्व को नजरअंदाज करता हूँ। मैं जब भी तुम्हें देखता हूँ हर बार नया पाता हूँ। किस तरह तुम नए नए रूप लेती हो। कहीं पर नदी के रूप में शांत, धीर, गंभीर एक लय में बहती हो और कहीं पर झरने के रूप में इस तरह से उछलती हो मानो सारे जहां की खुशियां अपने आप में समाई हुई हो। कितनी सुंदर लगती हो। तुम तो पानी हो ना, बस बहना जानती हो। बड़ी चतुर हो, कितनी भी मुश्किलें क्यों ना हो रास्ता निकाल ही लेती हो। बड़े बड़े पत्थरों से टकराती हो, ऊंची ऊंची चट्टानों से गिरती हो। तुम्हारी वजह से तो पृथ्वी पर जीवन है। सोचो, अगर मैं भी तुम्हारी तरह शीतल हो जाऊं तो क्या होगा। सोचो, अगर इस तरह से जलना और जलाना छोड़ दूं तो क्या तुम बादल बन सकोगी। कभी सोचा है तुमने, सारी धरती को अपने प्रकाश से नौनिहाल करने वाला सूरज खुद भी तो जल रहा है। कभी सोचता हूँ, तुम जल हो ना, सारे जहां की तपन, आग, गरमाइश शांत करती हो, जलती हुई चीजों को सुकून देती हो। मुझे भी अपनी आहोश में ले लो, थोड़ी तो ठंडक पा सकूंगा। कर सकोगी ऐसा। हाँ, ऐसे मुंह ना फेरो, तुम जानती हो ये नामुमकिन है। सूरज और सरिता कभी एक नहीं हो सकते क्योंकि हम प्रकृति से बंधे हुए हैं, अपने अपने कर्तव्यों से मजबूर है। हाँ, क्या खूब कहा तुमने। तुम बदल सकती हो, तुम तो इत्र बन जाती हो। मैं मैं तो बदल नहीं सकता, लेकिन तुम्हें इत्र होते हुए देख सकता हूँ। तुम्हें इत्र होते हुए देख सकता हूँ। आजच्या कार्यक्रमामध्ये इथेच थांबणार आहोत. पुन्हा भेटूया असाच एखादा छानसा विषय घेऊन पुढच्या कार्यक्रमामध्ये. तोपर्यंत अनुमती घेते. नमस्कार.